हाँ, ये एकदम ऐसे नहीं कर सकते थे, अभी थोड़ा आराम लग रहा है, बहुत आराम है। आकर के यहाँ दिखवाइए, बहुत आराम मिलेगा। सर्वाइकल 3, 4, 5, 6 में हम निकला हुआ ये। दर्द है ना, यही दर्द जा रहा है, यहाँ ज्यादा दर्द है आपका। दर्द का प्रॉब्लम है ना, इसीलिए आपका सिर में दर्द होता है, समझे ना। वो इस तरह से जा रहा होगा दर्द, ऐसे ऐसे आ रहा होगा। ठीक है, कुछ नहीं करना, आप कहीं रखे रहिए आप, ठीक है। लंबा सांस लीजिए, केवल छोड़ दीजिए, छोड़िए, लूज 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 लूज। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़ दीजिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, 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 छोड़ दीजिए, छोड़िए, छोड़िए, छोड़िए। पकड़ के रखिए, छोड़िए, छोड़िए, एक बार लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, दिख रहा, छोड़िए, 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 लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, हो गया, हो गया, बस, छोड़ो, ठीक है, लूज लूज। छोड़िए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए और छोड़ दीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, ठीक है, सांस लीजिए, छोड़ दिए, ए छोड़ दीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, कमर में, लूज छोड़िए, कैसा लग रहा, कमर का, गर्दन का, पेट का। ये गर्दन था तो ये एकदम ऐसे नहीं कर सकते थे, अभी थोड़ा आराम लग रहा है। और कमर में देखो, ट्विस्ट करके देखो, ये करते तो हाथ में दर्द हो रहा है, कमर में, ये बाजू में। हो गया, कमर में ठीक है, पेट में,
पेट का दर्द है पेट का दर्द कम है, लेकिन ये ऊपर साइड में दर्द कर रहा है। अभी वगैरह आए हुए हैं। मेरा ही गर्दन में दर्द था, कमर में और पेट में दर्द था। आज पहला दिन ट्रीटमेंट है, बहुत आराम है। जो भी प्रॉब्लम है आकर के यहाँ दिखवाइए, बहुत आराम मिलेगा।